हाय फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे टेक बुक चैनल पर। और मैं आज के वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ आपके मोबाइल को कोई चोर भी नहीं सकता, इस तरह की ऐप में लाया हूँ। इसे आपके मोबाइल को एक सेफ्टी अलार्म कैसे लगाएं। सेफ्टी अलार्म का मतलब है आपके मोबाइल में कोई चोरी है तो इसकी सेफ्टी अलार्म बजता है, वो अलार्म बजना शुरू हो जाता है। ऐसी ये ऐप है और इसे बारे में जान लेते। सबसे प्ले स्टोर ऐप पर जाना है और चले जाने के बाद ऐप में लिखना है डोंट टच माई ऐप, सॉरी डोंट टच माई फोन, इस तरह की नेम है। इसे आप देख सकते हैं, आप डोंट टच माई फोन सबसे पहले ऐप है जिसे आपको इंस्टॉल कर देना है। इसकी रेटिंग बहुत अच्छी है, इसलिए मैं ये ऐप को आपको डाउनलोड करने के लिए बोल रहा हूँ। तो चलिए इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। 2 MB की 2 MB की ऐप है, जल्दी इंस्टॉल हो जाएंगी। बहुत अच्छी ऐप है और रेटिंग मिली इसको, इसलिए मैंने ये ऐप चूज़ की है। आपको कुछ नहीं करना, सीधे सीधे आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद एक्टिवेट बटन पर आपको क्लिक करना है। तो 1 सेकंड जो है 1 2 3 इस तरह की सेकंड आना शुरू हो जाएंगी। तो आपको मैं बता देता हूँ। और देख सकते हैं आप यहाँ पर, तो इसे एक्टिवेट कर दीजिएगा। एक्टिवेट करने के बाद 2 1 सेकंड शुरू हो जाता है और कोई छुए तो इस तरह की जो लाइट पॉपअप करती है, डिस्प्ले का पॉपअप हो जाता है, चल बंद हो जाती है। इस तरह की एक एप्लीकेशन है। तो भाई आप कभी कहीं कर दीजिए। सेफ्टी के लिए आप एक PIN रख सकते हैं। मैंने PIN रखा है 1 2 3 4। तो अब आपके मोबाइल को कोई छुए, हाथ लगाए, देख सकते हैं आप। सबसे पहले वो पॉपअप करेगा। पॉपअप करने के बाद वो बंद नहीं हो जाएगा। डीएक्टिवेट करने के बाद देखो आपको PIN आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा। तो PIN लिखते, जब तक आप PIN नहीं लगते तब तक ये अलार्म बंद नहीं होता। इस तरह की बहुत अच्छी ऐप है जिससे आप अपने मोबाइल पर इंस्टॉल कर सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड वॉचिंग वीडियो, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा।